हाय गाइज, वेलकम टू एसएम फार्मेसी चैनल। आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कफ सिरप। कौन कौन से कफ सिरप किस स्थिति में दिए जाते हैं उन सब के बारे में इस वीडियो में आज हम बताने वाले हैं। यहाँ पे हमने कई सारे कफ सिरप लिए हैं, कुछ आयुर्वेदिक प्रोडक्ट भी हैं जो कि कफ में काफ़ी ज़्यादा यूज किए जा रहे हैं। उन सब के बारे में इस वीडियो में आज हम आप लोगों को बताऊँगा। तो सबसे पहले अगर बात करें इसमें तो बेनाड्रिल कफ सिरप, जो कि काफ़ी फेमस ब्रांड नेम इसका है बेनाड्रिल। इसमें अगर हम एक्टिव इंग्रेडिएंट की बात करें तो वो है कोडीन, डाइफेनिलहाइड्रामाइन और अदर कई सारे इंग्रेडिएंट जो हैं वो यूज़ किए गए हैं। ये यूज़ किया जाता है वेट कप और ड्राई कप दोनों कंडीशन में यूज किया जाता है। अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती है कोल्ड में, यानी ठंडी के समय, कफ में यानी किसी को खांसी आ रही हो, थ्रोट इचिंग यानी गले में अगर इन्फेक्शन हो गया हो तो उसके ट्रीटमेंट में इसका यूज काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। इसके और कई सारे ब्रांड हैं। नेक्स्ट कप की बात करें तो वो है चेस्टान कफ सिरप। इसमें कई सारे ब्रांड आते हैं। चेस्टान कोल्ड कफ सिरप आता है। इसमें अगर इंग्रेडिएंट की बात करें तो सिटर्जिन, पैरासीटामॉल, फेनिलफेरिन जो है वो एक्टिव इंग्रेडिएंट इसमें मिला हुआ है। आप लोगों को पता है सिटर्जिन जो एंटी एलर्जिक है, पैरासीटामॉल जो कि एनएसआईडी है, एनाल्जेसिक प्रॉपर्टी शो करती है, फेनिलफेरिन। अब इसमें अगर हम बात करें यूज़ की तो यूज़ की जाती है रनिंग नोज, यानी जब किसी का नाक बह रहा हो, फीवर यानी अगर किसी को बुखार है, स्नीजिंग छींकें आ रही हो, कंजेशन अगर जकड़न है, कोल्ड एलर्जी यानी किसी चीज़ से उसको या ठंड से उसको एलर्जी है तो वहाँ पे चेस्टान कफ सिरप का यूज किया जाता है। नेक्स्ट की बात करें तो डाबर हनीटस कफ सिरप, जो कि एक आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है। इसमें अगर बात करें यूज़ की तो ये यूज़ किया जाता है कफ एंड सोर थ्रोट यानी गले में इन्फेक्शन या कफ जमा हो, इम्यूनिटी बूस्टर की तरह भी इसका यूज किया जाता है। ब्रोंकाइटिस, कंजेशन और कोल्ड एलर्जी में भी इसका यूज काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। नेक्स्ट की बात करें तो नेक्स्ट है जोशीना कफ सिरप, जो कि हमदर्द ब्रांड की है। इसमें अगर एक्टिव इंग्रेडिएंट की बात करें तो तुलसी और मुलेठी जो है वो एक्टिव इंग्रेडिएंट है। इसका जो काफ़ी ज़्यादा यूज किया जाता है कॉमन कोल्ड में, रनिंग नोज में, रिलैक्स सोर थ्रोट मतलब अगर गले में इन्फेक्शन है तो उसको रिलीफ करने के लिए, अगर नाक बह रहा हो या कॉमन कोल्ड की समस्या है तो उसमें इस सिरप का काफ़ी ज़्यादा यूज किया जाता है। नेक्स्ट की बात करें तो कोरेक्स कफ सिरप। अगर इसमें एक्टिव इंग्रेडिएंट की बात करें तो मेंथॉल, जो कि कूलिंग इफेक्ट देता है। अगर बात करें कि इसमें यूज होगा तो कॉमन कोल्ड, रनिंग नोज, रिलैक्स सोर थ्रोट, ईसिंग की प्रॉब्लम हो या कंजेप्शन की प्रॉब्लम हो, उस सब में इसका सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है। लेकिन ये इस समय बहुत ही कम यूज किया जाता है क्योंकि कई जगह पे इसको बैन कर दिया गया है। नेक्स्ट कफ सिरप की बात करें तो वो है जी कॉफ कफ सिरप भी एक आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है। इसमें अगर एक्टिव इंग्रेडिएंट की बात करें तो तुलसी है, पिपरमिंट ऑयल है। ये यूज की जाती है सबसे ज़्यादा रेस्पिरेटरी इलनेस, यानी अगर सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही हो, इन्फ्लामेटरी इफेक्ट अगर कहीं पे इन्फ्लामेशन हो गया हो, रिलैक्स और थ्रोट यानी गले के इन्फेक्शन से आराम दिलाती है, ईचिंग प्रॉब्लम उसमें भी ये काफ़ी ज़्यादा यूज़ की जाती है। नेक्स्ट कफ की सिरप की बात करें तो वो है ब्रोंकोफ्लाई कफ सिरप। इसमें अगर एक्टिव इंग्रेडिएंट की बात करें तो वसाका और मुलेठी जो है एक्टिव इंग्रेडिएंट है। ये यूज़ की जाती है रेस्पिरेटरी इलनेस, एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉब्लम, अगर किसी को इन्फ्लामेशन हो गया हो तो उसके प्रॉब्लम में भी इसका यूज किया जाता है। रिलैक्स और थ्रोट, ईसिंग, इस सब में भी इसका काफ़ी ज़्यादा यूज किया जाता है। नेक्स्ट कफ सिरप की बात करें तो वो है ग्लाइकोडीन कफ सिरप। ग्लाइकोडीन अगर इसमें इंग्रेडिएंट की बात करें तो मेंथाल जो कि कूलिंग इफेक्ट देता है, ये यूज़ किया जाता है। ग्लाइकोडीन रेड्यूस कफ एंड कोल्ड, यानी किसी को सर्दी जुकाम है तो उसको कम करने के लिए। एक्टिव द पोर ऑफ रनिंग नोज, यानी किसी की अगर नाकें जो है वो बंद हो गई हो तो उस समय भी इसका यूज़ किया जाता है। म्यूकस फ्लो, अगर किसी को कंजेप्शन है यानी जकड़न है,
उसको ज़्यादा बलगम आ रहे हैं तो उसमें यूज किया जाता है। ईचिंग प्रॉब्लम, अगर उसको ईचिंग प्रॉब्लम है तो उसमें भी इसका सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है। नेक्स्ट कप की बात करें तो वह है पिरिटोन कफ सिरप, जो कि एक, इसमें अगर इंग्रेडिएंट की बात करें तो क्लोरोफेनेरामाइड, अमोनियम क्लोराइड और सोडियम सिट्रेट जो है वो एक्टिव इंग्रेडिएंट हैं। बात करें किस किस में इसका यूज है तो फीवर में, अगर बुखार आ रहा है किसी को, एलर्जी, किसी चीज़ से एलर्जी है, या कोल्ड कफ, सर्दी जुकाम है, डस्ट एलर्जी यानी किसी को अगर धूल के कणों से भी एलर्जी है तो उसमें पिरिटोन बहुत ही अच्छा वर्क करता है। दोस्तों यहाँ पे मैंने कुछ सिरप आपको बताए हैं। अगर इसके और भी आपको इससे और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो हमें कमेंट करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे वीडियो को लाइक कर लीजिए। थैंक यू दोस्तों।